हेलो मिस्टर गोपाल सर, कोई आपसे बात करना चाहता है। गोपाल जी, आपका फोन कब से बज रहा है, प्लीज फोन रिसीव कर लीजिए ना। हेलो मिस्टर गोपाल, योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिकअप द कॉल। आपके किसी खास दोस्त का कॉल आया है मिस्टर गोपाल, जरा सा समय निकाल कर फोन रिसीव कर लीजिए ना। गोपाल सर, योर फोन इज प्लीज पिकअप द कॉल। कोई आपसे बात करना चाहता है।